This is the best home remedy for cold and cough. It can protect your babies with cough and cold. तो उनको अगर कोल्ड और कफ हो रहा है, खांसी सर्दी जुकाम है उन्हें, तो ये सारी चीज़ें हम बच्चों को घर पे बना के दे सकते हैं। बाहर की मेडिसिन्स को अवॉइड करके अगर हम ये लेते हैं तो बहुत ही बेनिफिशियल होती है। जिस ये रहे टर्मरिक, खड़ी ऐसी पीसी वाली नहीं है, ये कच्ची टर्मरिक है, हल्दी और ये अदरक, जिंजर, सोंठ, सूखा सोंठ होता है जो, वो है और ये है छुहारा डेट और ये है आलमंड, इसको ये है ब्लैक सॉल्ट, काला नमक और ये है हर्रे। ये खांसी में बहुत ही बेनिफिशियल होती है और ये जायफल बहुत ही कम